हेलो फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको बताया था, अब हम टी को तैयार करने जा रहे हैं। ये देखिए हमारी अजवाइन या फिर कैरम सीड्स हैं, ये एक चुटकी, फिर ये एक चुटकी चाय की पत्ती, और सिर्फ एक काली मिर्च या पेपर, ब्लैक पेपर, और ये जो है हमारा निजेला सीड्स या फिर कलौंजी, ये जो है 1/4 इंच अदरक, और ये देखिए हमने 2 लीव्स ऑफ ये लिया था आपके तुलसी लीव्स, जो को थोड़ा क्रश कर लिया है हमने, और ये एक क्लव या फिर लौंग लिया है। इसको जो है इससे हम 2 कप्स टी रेडी करेंगे। तो मैंने आपको इंग्रेडिएंट्स पहले भी बता दिया था, अभी दिखा भी दिया है। तो अभी जो है 2 कप्स टी हम रेडी करने के लिए पानी डाल। ये देखिए 1 कप वाटर डाला है, एक और कप वाटर डाल देते हैं, और जो हमारे इंग्रेडिएंट्स हैं जिसको रेडी करके रखा है हमने, वो इसमें हम लोग डाल देंगे और डाल के इसको बॉईल करेंगे। बॉईल करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी। जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं 2 कप्स ऑफ ये हर्बल टी बना रही हूँ, तो वो 2 कप्स ऑफ हर्बल टी जो है हमारी रेडी हो चुकी है। और देखिए ये लेमन है, लेमन जो है, हाँ, जैसे मैंने बताया था आपको, आप फ्यू ड्रॉप्स ऑफ लेमन इसमें डाल दीजिए। डाल दिया हमने लेमन, और मैंने आपको बताया था कि हम इसमें हनी भी डालने वाले हैं। तो ये है हमारी हनी। हनी डाल देते हैं कुछ ड्रॉप्स। ये हनी डाल दिया 2-3 ड्रॉप्स, और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसे भी मिक्स कर लेंगे। तो हमारी ये 2 कप हर्बल टी रेडी हो चुकी है। तो आप भी जब भी खांसी, सर्दी, ज़ुकाम, बलगम, कुछ चेस्ट कंजेशन हो, आप ज़रूर ये चाय बना के पिए, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस टी को, मैजिकल टी को ज़रूर शेयर करें। ये बहुत बहुत फ़ायदा पहुंचाता है। ये हमने खुद यूज़ किया, तभी बता रहे हैं। और इस कोरोना पीरियड में जब किसी को भी कुछ भी खांसी, सर्दी, ज़ुकाम हो जा रहा है, तो सभी लोग बहुत डर जा रहे हैं। तो डरने से अच्छा है कि जैसे कुछ खांसी, सर्दी हो, आप खुद उसका इलाज ये होम रेमेडी से करें और पिए। और मैंने आपको पहले भी बोला था कि आप सब्सक्राइब करें चैनल को, बेल आइकन को हिट करें, ताकि जो भी वीडियोस आए वो उसके बारे में आपको पता चले और आप उससे फ़ायदा उठा सकें। इस रेमेडी को प्लीज़ बहुत बहुत शेयर करें, और मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, एक नई होम रेमेडी के साथ। जब तक आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें। बाय।